अगर आप भी अपने YouTube के लिए नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। तो सबसे पहले हमको जाना है गूगल क्रोम पे, जहाँ पे मैंने इसको अनलॉक कर दिया। बहुत सारा ऑप्शन आपको निकल गया। जस्ट यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड पे क्लिक करके डाउनलोड करना है। दूसरा जो साइट है दोस्तों पिक्साबे, यहाँ पे आपको ओपन कर लेने का है। यहाँ पे ऑल इमेज लिखा है, ऑल इमेज पे क्लिक करके नीचे जाना है, साउंड इफेक्ट यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे जी सर्च करना है माउस क्लिक, जो आपको चाहिए यहाँ पे आप क्लिक करके सर्च कर सकते हैं। जैसे मैंने ये क्लिक कर दिया, ये देख सकते हैं डायरेक्ट डाउनलोड कर लिया।